ये लेक से आहूजा 32 वाट है। ये एम्पलीफायर रिपेयर हो चुका है, बोर्ड में प्रॉब्लम था और मदरबोर्ड पावर सप्लाई सेक्शन कंडेंसर भी ख़राब था और उसका इनपुट सेक्शन भी ख़राब था। और मॉड्यूल में बहुत सारे शॉर्टिंग था तो हमने शॉर्टिंग हटा दिया है और मैचिंग वोल्ट वगैरह सब सही आ गया है। और DSO ऑन है, सिग्नल देते हैं, देख लीजिए। ओके हो गया है।